गुजरात में मानसून ने अभी तक दस्तक नहीं दी है। गुजरात में मानसून के समय पर आने को लेकर लोग तरह तरह के उपाय कर रहे हैं। इसी क्रम में अहमदाबाद के वस्त्रताल इलाके में पर्जन्य यज्ञ का आयोजन किया गया। स्थानीय लोगों ने कड़ी धूप में बड़े बड़े बर्तनों में भरे हुए पानी में बैठकर अच्छी बारिश करने की कामना की। मान्यता है कि ऐसा करने से इंद्रदेव प्रसन्न होते हैं और जमकर बारिश होती है। पर्जन्य यज्ञ का आयोजन गिरीश कुमार पंडित की देखरेख में हुआ। गिरीश कुमार पंडित ने कहा कि स्थानीय लोगों के सहयोग से पर्जन्य यज्ञ का आयोजन किया गया है। ये यज्ञ बारिश न होने पर किया जाता है। बारिश हो इसके लिए बड़े बड़े बर्तनों में पानी भरकर और उसमें खड़े होकर स्थानीय लोग भगवान से बारिश करने की प्रार्थना करते हैं।